इतनी जिम्मेवारी दे दी, इतना व्यस्त कर दिया संसार में कि भजन ही नहीं कर पा रहे। इतनी चिंताएं दे दी हैं, ले इतना तो पे भार डाल दूंगो तो को लगा वो कि मैं प्रसन्न हूं, लेकिन मैं तो को इतने घेरा में घेर दूंगो तो मुंह को याद ही नहीं कर पाएगा। और यही होता है, अति संपन्नता, अति धनवंता, अति संसार में जो मांगा मिल गया, ऐसे लोग भजन नहीं कर पाते। क्यों? अवकाश नहीं। अवकाश तो तब होगा जब सामान कम होगा। इतना सामान लेकर के जीवन की राह पर चलोगे तो फिर अवकाश कैसे होगा?